बहुत जल्दी फोटोज भी दिखावांगी। और जिहड़ा ये हैगा तेजिंदर गिल, ये अजनाला कांड जदों अजनाला वाला इंसीडेंट होया सी अमृतसर, ओहदे च भी शामिल सी अमृतपाल दे नाल, ते खालसा वहीर च भी इन्हें खास भूमिका निभाई सी। और सानू एक होर बड़ी वड्डी गल पता लगी है कि जिहड़ा AKF इन्हां ने बनाया होया सी, इहदे सारे मैंबर्स नू ड्यूरिंग आर इन्वेस्टिगेशन आदी जिहड़ी फोटोज एंड मोबाइल तो फुटेज रिट्रीव होई है, ओहदे चो पता लग्या कि इन्हें जिन्ने भी मैंबर सीगे मेन, उन्हां नू AKF दी एक रेजिमेंटेड नंबर भी मिले हुए सी। जिवें तेजिंदर खालसा है, इन्हू AKF नंबर 3 मिलिया होया सी, ऐदा ही किसी नू AKF 56, AKF 47, ऐदा दे नंबर अलॉट किए गए सी। और इन्हां दे इहदे फोन च सानू दो व्हाट्सएप ग्रुप भी मिले, एक दा नां हैगा AKF अमृत आनंदपुर खालसा फौज, और दूजे दा नां हैगा अमृतपाल टाइगर फोर्स। सो इन्हां दे कोर जिहड़ा AKF वाला ग्रुप है, इहदे च मेन मैंबर्स और उसके नाल जिहड़े नवे मुंडियां नू अपने ग्रुप ते ला के इन्फ्लुएंस करके रिक्रूट करदे सीगे, ते जिहड़ा अमृतपाल टाइगर फोर्स है ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਮੈਂਬਰ ਹੈ ਇਸ ਤੇ ਟੀਮ ਦੇ, ਉਹਦੇ ਮੈਂਬਰ ਸੀਗੇ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਲਾਨ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਯੰਗ ਲੜਕੇ ਜਿਹੜੇ ਨਸ਼ਾ ਛੁਡਾਊ ਕੇਂਦਰ ਟਾਈਪ ਦੀ ਪਲਾਨਿੰਗ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਾ ਜੱਲੂਪੁਰ ਖੇੜਾ ਚ ਨਸ਼ਾ ਛੁਡਾਊ ਦਾ ਲਾਲਚ ਦੇ ਕੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਇਵੈਂਚੁਅਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਮਿਲਟਰੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿਖਲਾਈ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਔਰ ਫਾਇਰਿੰਗ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਾਉਂਦੇ ਸੀ। ਜਿਹੜਾ ਤੇਜਿੰਦਰ ਗੋਰਖਾ ਇਹ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦਾ ਆਦੀ ਸੀ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਤਫਤੀਸ਼ ਚ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ, ਇਹ ਵੀ ਇਨੀਸ਼ਲੀ ਉਹਦੇ ਨਸ਼ਾ ਛੁਡਾਊ ਕੇਂਦਰ ਚ ਗਿਆ ਸੀ, ਬਟ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਰ ਟੀਮ ਚ ਐਜ਼ ਅ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਗਾਰਡ ਤੈਨਾਤ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ। ਸੋ ਇਹਨੇ ਇਸ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਵੀ ਬੰਦੇ ਪਕੜੇ ਗਏ ਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਪੁਲਿਸ ਜਾਂ ਜਲੰਧਰ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਵੀ ਖੁਲਾਸਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਗੁਰਭੇਜ ਸਿੰਘ ਉਸ ਤੇਜਾ ਹੈ, ਇਹ 2 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ 10 ਬੁਲੇਟ ਪਰੂਫ ਜੈਕਟਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਚ AKF ਦਾ ਲੋਗੋ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੱਲੂਪੁਰ ਖੇੜਾ ਚ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਾਇਰਿੰਗ ਰੇਂਜ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹਦੇ ਚ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਸੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨ ਦੇ ਦੌਰਾਨ, ਔਰ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸੈਂਬਲਿੰਗ ਆਫ ਵੈਪਨਸ, ਡਿਸੈਂਬਲਿੰਗ, ਕਲੀਨਿੰਗ ਆਫ ਵੈਪਨ, ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਤੇਜਿੰਦਰ ਖਾਲਸਾ ਉਹਦੇ ਚ ਯੂਜ਼ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਲੀਨਿੰਗ ਆਫ ਵੈਪਨਸ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇਹਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀ। ਇੱਕ ਦੂਜਾ ਦੋਸ਼ੀ ਹੈ ਹਰਸਿਮਰਤ ਸਿੰਘ ਹੁੰਦਲ ਉਰਫ ਲਾਭ ਸਿੰਘ, ਇਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦਾ ਮੇਨ, ਇਹਨੂੰ ਮੇਨ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਇਹੀ ਸਾਰੀ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦੀ ਹੈਂਡਲਿੰਗ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਇਹਦੀ ਸਾਰੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨਸ ਦਿੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਬੁਲੇਟ ਪਰੂਫ ਜੈਕਟਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਚ ਵੀ ਹੋਲੋਗ੍ਰਾਮ AKF ਦਾ ਲੱਗਿਆ, ਜੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਟੋਜ਼ ਦਿਖਾਵਾਂਗੀ। ਔਰ ਕੁਛ ਹਥਿਆਰਾਂ ਚ ਤਾਂ ਜੀ ਲੌਂਗ ਰੇਂਜ ਟੈਲੀਸਕੋਪ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟਿਸ ਕਰੋਗੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਮਿਲੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਲੌਂਗ ਰੇਂਜ ਟੈਲੀਸਕੋਪ ਅਟੈਚ ਵਿਦ ਵੈਪਨ, ਯੈਸ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਮੋਬਾਈਲ ਚੋਂ ਫੋਟੋਜ਼ ਔਰ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਬਰਾਮਦ ਹੋਈਆਂ, ਉਹਦੇ ਚ ਮੇਨ ਜਿਹੜੀ ਸੈਂਸੇਸ਼ਨਲ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਚ ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਸਟੇਟ ਐਂਬਲਮ ਪ੍ਰਪੋਜ਼, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫੋਟੋ ਸੀਗੀ ਜੋ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ ਕਰਨਾ ਸੀ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦਾ ਐਂਬਲਮ, ਸਟੇਟ ਦਾ ਐਂਬਲਮ ਔਰ ਲੋਗੋ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਫਿਰ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਡ ਐਂਬਲਮ ਆਫ ਸੈਵਰਲ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਿਸ, ਪ੍ਰਸਤਾਵਿਤ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਰਾਜ ਚ ਜਿਹੜੇ ਸੂਬੇ ਬਣਾਉਣੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲੋਗੋ ਪਲਾਨ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਇੱਕ ਸਾਨੂੰ ਕਰੰਸੀ ਬਿੱਲ ਮਿਲੇ ਜਿਹਦੇ ਚ $10 ਦਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦਾ ਨੋਟ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਤਫਤੀਸ਼ ਅਸੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਵਾਕਈ ਸੀਗਾ ਕਿ ਹਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੀਲਿਮਿਨਰੀ ਸਟੇਜ ਸੀ। ਇਟਸ ਅ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਅ ਨੋਟ, ਆਈਲ ਜਸਟ ਸ਼ੋ ਯੂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਟੋਜ਼ ਦਿਖਾਵਾਂਗੀ। AKF ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੀ ਹਥਿਆਰਾਂ ਸਮੇਤ ਸਾਨੂੰ ਫੋਟੋਜ਼ ਮਿਲੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹਦੇ ਫੋਨ ਚੋਂ। ਫਿਰ ਜੱਲੂਪੁਰ ਖੇੜਾ ਚ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਫਾਇਰਿੰਗ ਰੇਂਜ ਚ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਔਰ ਇੱਕ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਲਾਇਸੈਂਸ ਆਫ ਅ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਨੈਸ਼ਨਲ, ਇਹਦੀ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਲਾਇਸੈਂਸ ਦੀ ਫੋਟੋ ਇਹਦੇ ਵਟਸਐਪ ਚ ਬਰਾਮਦ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੈਂਸੇਸ਼ਨਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਪਲਾਨਿੰਗ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪ੍ਰੋਐਕਟਿਵਲੀ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਵੇਰੀਅਸ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟਸ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਟਾਈਮਲੀ ਪ੍ਰੀਵੈਂਟ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਦਿਸ ਸ਼ੋਜ਼ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਸਿਨਿਸਟਰ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਸੀਗੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪ੍ਰੋਐਕਟਿਵਲੀ ਡੀਲ ਕਰਕੇ ਟਾਈਮਲੀ ਕੰਟਰੋਲ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਤੇ ਹਲੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਫਤੀਸ਼ ਚ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਖੁਲਾਸੇ ਹੁੰਦੇ ਔਰ ਇਸ ਸਾਰੇ ਨੈਟਵਰਕ ਚ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇਨਵੋਲਵਡ ਹੈ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਮੈਂ ਫੋਟੋਜ਼ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਇਹਦਾ 3 ਨੰਬਰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ, ਇਹਦਾ 3 ਨੰਬਰ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਬ੍ਰੀਫ ਕਰ ਦਿਜੋ, ਪਹਿਲੇ ਫੋਟੋਜ਼ ਦਿਖਾ ਦੋ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਫੋਟੋਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਫੋਨ ਚੋਂ ਮਿਲਿਆ। ਦੁਬਾਰਾ ਬਣਾ ਦੋ ਕਾਪੀ। ਨੋ, ਜੀ ਇਸਕੀ ਬਾਤ ਹਿੰਦੀ ਮੇਂ ਵੀ ਬੋਲੇਂਗੇ? ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬੋਲ ਦੂੰਗੀ, ਪਹਿਲੇ ਇਨਕੋ ਪੰਜਾਬੀ ਕਾ ਕਰ ਦੇਤਾ ਹੂੰ। ਇਹ ਹੈਗਾ ਜੀ ਸਟੇਟ ਐਂਬਲਮ, ਮੈਮ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਨੀਚੇ ਫੇਸ ਆ ਜਾਓ, ਮੈਡਮ ਮੈਮ ਇਹ ਨੀਚੇ ਕਰ ਦੂੰ, ਉੱਪਰ ਕਰੋ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਇਹ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਡ ਲੋਗੋ ਹੈਗਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦਾ ਜੋ ਇਹਦੇ ਫੋਨ ਚੋਂ ਸਾਨੂੰ ਬਰਾਮਦ ਹੋਇਆ। ਇਸ ਸਾਈਡ ਆ ਰਿਹਾ ਮੈਡਮ, ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਕਰਕੇ ਫੋਟੋ ਕਰੋ। We'll share it with you. We'll be sharing all with you.
ये जी एम्बलम ऑफ प्रोविंसेस ऑफ खालिस्तान ते इधर जो उर्दू जी लिखिया हुआ है। वक्रे वक्रे स्टेट जो प्रोविंसेस दा ना दा प्लान सेगा खालिस्तान दा ये हैगा सिख रियासत कपूरथला दा झंडा सिख रियासत पटियाला दा झंडा दिस इज सिख रियासत फरीदकोट दा झंडा फरीदकोट हां जी सिख रियासत जींद दा झंडा जेडी हुन हरियाणा च फर्स्ट पेज तो होई गया सर खालिस्तान ये जेड़ा करेंसी बिल ऑफ $10 खालिस्तान ये भी एदी फोटो सानू बरामद हुई है मोबाइल च ये जी इन्हां दा AKF दा जेड़ा इन्हां ने लोगो बनाया सी आनंदपुर खालसा फौज AKF व्हाट्सएप ग्रुप में दस रही सी AKF आनंदपुर खालसा फौज व्हाट्सएप ग्रुप है जी एदे चे कोर मेंबर्स तो इलावा होर मुंडिया नू भी यूथ नू एदे चे इन्वॉल्व कर दे सी ते उन्हां नू इंस्पायर कर दे सी उस तो बाद एक होर ग्रुप है वो अमृतपाल टाइगर फोर्स है वो एदे कोर मेंबर्स दा ग्रुप सेगा और जेडे मैं तुहानू दस रही सी कि इन्होंने अपने मेंबर्स नू AKF दे नाल अपना बेल्ट नंबर भी दिते हुए सी एदे फोटोज च सानू ये मतलब लग गया ऑलरेडी इस तरह ही फोटोज मिले ए बंदा AKF 56 दिस वन AKF 47 जेड़ा असी तजिंदर गोरखा फड़िया इनू 3 नंबर अलॉट होया सी AKF 3 दिस कुड बी बेस्ड ऑन उन्हां दी सीनियोरिटी इन देयर ऑर्गेनाइजेशन भी हो सकता है इक सारे मेंबर्स बुलेट प्रूफ जैकेट पाके बैठे हुए AKF लोगो दे नाल ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਮੈਂਬਰਸ ਹੈਗੇ ਇਧਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹ ਦਲਜੀਤ ਕਲਸੀ ਆਲਰੇਡੀ ਅਰੈਸਟ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨੂੰ NSA ਇਨਵੋਕ ਹੋ ਕੇ ਡਿਬਰੂਗੜ੍ਹ ਭੇਜ ਚੁੱਕਿਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਗੋਰਖਾ ਤਜਿੰਦਰ ਗੋਰਖਾ ਅਸੀਂ ਅਰੈਸਟ ਕੀਤਾ ਇਹਦੀ ਫੋਟੋ ਹੈ ਇਹਦੇ ਚ ਦੋ ਤਿੰਨ ਜਿਹੜੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਗੁਰਪੇਜ ਭੇਜਾ ਤੇ ਗੁਰਲਾਲ ਇਹ ਸਾਰੇ ਆਲਰੇਡੀ ਅਰੈਸਟ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਅਮਨਜੋਤ आज ही कलसी है वाइट वाली बैक साइड से हां जी द फर्स्ट फोटो खालिस्तानी वहीर है यस एक खालसा वहीर दी फोटो सर जी ये तजिंदर गोरखा जड़ा सी अरेस्ट किया ठीक है फर्स्ट फोटो जी ਇਹ ਤਜਿੰਦਰ ਗੋਰਖਾ ਇਹਦੀ ਵੈਪਨ ਤੇ ਵੀ AKF ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਟਸਐਪ ਗਰੁੱਪ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਏਦਾਂ ਦੀ ਫੋਟੋਜ਼ ਵੀ ਮਿਲੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਟੈਟੂ ਵੀ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਹੈ AKF ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਗੁਰਪੇਜ ਹੈ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਟੈਟੂ ਵੀ ਬਾਡੀ ਤੇ ਬਾਂਹ ਤੇ ਇੰਕ ਕਰਾ ਲਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਦੇਖ ਕੇ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਯੈਸ
थोड़ी सी फोटो जी वेपन फायरिंग की मैं गल दस रही हूं बाद चो वीडियो भी असि लिंक शेयर कर देंगे ए तजिंदर गोरखा है वीडियो च ए फायरिंग प्रैक्टिस कर रहा है जलूपुर खेड़ा इसे तजिंदर वेपन क्लीनिंग कर रहे हैं एदी भी वीडियो से तुहाडे नाल शेयर कर देंगे असेंबल डिसेंबल करना वेपन क्लीन करना इन सारी ट्रेनिंग ऑलरेडी मिल चुकी है इथे पुशअप्स की वीडियो साडे कोल आई है जेडे नाल नाल अपनी बॉडी दी फिजिकल जिदा यूनिफॉर्म सर्विसेज च सानू ट्रेनिंग दिती जांदी है उस तरह पुशअप्स वगैरह कर रहे हैं वेपन्स भी तुसी बैकग्राउंड च वेपन्स भी देख सकते हो पए इधर जो पता लगता है कि अमृतपाल दे पिछे खड़ा है तजिंदर इधर मतलब सीपीटी दा क्लोज प्रोटेक्शन टीम दा मेंबर से का गाड़ी में वेपन समझो गाड़ी जिसमें ये चलते थे इधी गड्डी इधी फोटो च में पता लगया कि गड्डियां च अदा वेपन्स रख दे सी ठीक है एक सानू पाकिस्तानी नेशनल दे ड्राइविंग लाइसेंस की भी फोटो एदे फोन चो मिली मैम इंग्लिश दे वांटेड इन हिंदी ओके इंग्लिश प्रेस मेन मेंबर्स ही सिगे अच्छा एक ए तुसी ए भी देख लो ए तजिंदर खालसा की फोटो है बुलेट प्रूफ जैकेट ते भी AKF लिखा हुआ है ते पिछे इन्हां दा लोगो भी AKF तुसी दीवार ते भी देख सकते हो एदा बाकी मेंबर्स दी भी फोटोज है जिदी इन्हां ने खिचाईया विद दिस फोटो कलर्ड ही बेटर है ए वेपन्स या उत्थे जलूपुर खेड़ा उदे गेट ते हर जगह जेड़ा होलोग्राम है दिस इज द वन AKF दा हिंदी वाले हिंदी वाले ही रह गए ना बस तो हो गया मैं तो ओही सारे लग रहे हो रिपीट अच्छा मल्टीपल चैनल हिंदी वाला आगे सर पहले आप ब्रीफ कर दीजिए नहीं यहाँ पे कोई हमारी वो चली जा रही है रिकॉर्डिंग एक फोन प्लीज साइलेंट कर लो बीच में फोन रिंग होते हैं पीछे भी किसी का बज रहे होता है करिए जी
आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का रीजन ये है जी कि कुछ दिन पहले मुझे एक इन्फॉर्मेशन मिली थी जब ये 18 तारीख को अमृतपाल सिंह भगौड़ा हो गया और हमारा स्टेट वाइड क्रैकडाउन चल रहा था इसको अरेस्ट करने का, तो मेरे को एक इन्फॉर्मेशन मिली थी कि इसका एक बहुत ही क्लोज सर्कल में जो पर्सनल सिक्योरिटी गार्ड से चलता है एक व्यक्ति, उसका वो हमारे खन्ना जिले में पायल सब डिविजन में उसका गांव मांगेवाल पड़ता है, तो उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी कि जो भी रेलिवेंट है कि हमें हेल्प हो सकती है। तो उसी टाइम मैंने अपनी टीम लेड बाय एसपीडी प्रज्ञा जैन आईपीएस और अलोंग विद डीएसपी पायल हरसिमरत चैत्रा और एसएचओ जो उस एरिया के एसएचओ हैं मलौद के सब इंस्पेक्टर लखवीर, हमारे सीआई इंचार्ज के इंस्पेक्टर अमनदीप सिंह, हमारी सारी टीम्स ने ज्वाइंटली टेक्निकली और ह्यूमन इंटेलिजेंस के बेस पे हम इस पे लग गए कि हमें जल्दी से जल्दी इसका जो क्लोज एसोसिएट है उसको अरेस्ट करना है और 22 तारीख को हमें ये जो तजिंदर सिंह गिल उर्फ गोरखा बाबा है इसको हमने अरेस्ट कर लिया। इसकी डिटेल्स ये हैं कि ये 42 ईयर्स का है, ये विलेज मांगेवाल पीएस मलौद पुलिस डिस्ट्रिक्ट खन्ना का रहने वाला है और इस पे हमने पहले 188 आईपीसी का एफआईआर लॉन्च किया क्योंकि प्रिलिमिनरी हमें इन्फॉर्मेशन थी कि जो हमारे पास उस टाइम तक इन्वेस्टिगेशन में आया था कि इसके सोशल मीडिया पे विदाउट हैविंग एनी लाइसेंस इसके वीडियोस और फोटोज थी जिसमें ये असले को फ्लॉन्ट कर रहा है, ब्रांडिश कर रहा है और अमृतपाल के पीछे खड़ा काफी जगह मिलता है, तो हमने एफआईआर लॉन्च करी और उसके बाद ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन में पता चला कि इस पे पहले भी दो एफआईआर दर्ज हैं। एक 2011 में एक्साइज केस का एफआईआर लॉन्च हुआ था पुलिस स्टेशन पायल में जिसमें इसको कन्विक्शन और 500 रुपये जुर्माना हुआ था। उसके बाद 2012 में इस पे 323-324 आईपीसी का एफआईआर हर्ट केस का रजिस्टर हुआ था जिसका बेस्ड ऑन कॉम्प्रोमाइज कैंसलेशन रिपोर्ट भर दी गई थी। ये अमृतपाल सिंह जो वारिस पंजाब डे का चीफ है उसका बहुत ही क्लोज मेंबर है और ये उसकी क्लोज प्रोटेक्शन टीम में उसकी सिक्योरिटी इंट्रस्ट की गई थी इसको। ये आनंदपुर खालसा फौज जो रिसेंटली अमृतपाल ने बनाई है उसका भी बहुत ही इम्पोर्टेंट मेंबर था और इसको रेज किया गया था अमृतपाल सिंह का की तरफ से एक आर्म स्ट्रगल वेज करने के लिए फॉर द फॉर्मेशन ऑफ अ सेपरेट खालिस्तान स्टेट। ये अमृतपाल के कांटेक्ट में एक बिक्रमजीत सिंह खालसा नाम के व्यक्ति के थ्रू आया था जो इसको जब दिल्ली में किसान मोर्चा चल रहा था वहां पे इसको मिला था। उसके बाद ये जल्लूपुर खेड़ा अराउंड 5 महीने पहले गया था क्योंकि ये इसके कहने के मुताबिक ये पहले नशे में पड़ा हुआ था और इसको इंस्पायर हुआ कि शायद अमृतपाल सिंह नशा छुड़वाता है, तो इसने जो जल्लूपुर खेड़ा में अमृतपाल ने नशा छुड़ाऊ का काम शुरू किया वहां पे ये गया और कुछ देर बाद इसको अमृतपाल सिंह ने अपनी सिक्योरिटी जो बनाई है ग्रुप उसमें क्लोज प्रोटेक्शन टीम में ले लिया। इसमें इनको एकेएफ जो लोगो थे वो लगे हुए थे इनके वेपन्स पे जो हमें पता चला है और इनकी रेगुलर फायरिंग प्रैक्टिस भी वहां पे हो रही थी जल्लूपुर खेड़ा में और अदरवाइज भी इनको ड्रिल दी जा रही थी कि किस तरह अपने आप को फिट भी रखना है, जो यूनिफॉर्म सर्विसेज में भी डिसिप्लिन सिखाया जाता है इस तरह की सारी इनकी प्रैक्टिस हो रही थी। ये अजनाला में जो इंसिडेंट हुआ था पुलिस स्टेशन अजनाला उस वाले केस में भी अमृतपाल सिंह के साथ ही था और ये खालसा वहीर जो उसकी चली थी उसमें भी उसका खास बंदा था। इसको सारी ही जो अमृतपाल सिंह की एंटी नेशनल एक्टिविटीज की प्लानिंग थी और इन्फॉर्मेशन उसके सारे क्लोज एसोसिएट्स की इसके पास है और ये सबको ही इन पर्सन जानता है। इस इन्वेस्टिगेशन में हमें ये भी पता चला है कि ये जितने भी मेंबर्स थे अमृत आनंदपुर खालसा फौज के इनको बेल्ट नंबर असाइन किए गए थे AKF, जैसे ये जो तजिंदर गोरखा है इसकी फोन में जो हमें फुटेज या फोटोज वीडियोज मिली है उसे पता चला है कि ये जो तजिंदर गोरखा है इसको AKF-3 नंबर असाइन हुआ था, किसी को AKF-56 किसी को AKF-47 इस तरह मे बी इनकी सीनियोरिटी या क्लोजनेस टू अमृतपाल सिंह के हिसाब से इनको असाइन की गई थी और शायद इनको सैलरीज भी मिलती थी जो अभी सब्जेक्ट टू इन्वेस्टिगेशन है। और जो ये मेंबर्स थे ये ज्यादातर यंग लड़के हैं जो नशे में पड़े हुए थे, जैसे तजिंदर गोरखा खुद पहले ड्रग एडिक्ट था और इस तरह इनको पहले वहां रखा जाता था फिर धीरे धीरे इनको इंडॉक्ट्रिनेट करके मिलिट्री टाइप की ट्रेनिंग मार्शल ट्रेनिंग और वेपन ट्रेनिंग भी दी जाती थी। जो तजिंदर गोरखा इसने बताया कि एक गुरभेज सिंह उर्फ पेजा जो ऑलरेडी अरेस्ट किया जा चुका है इसने 10 बुलेट प्रूफ जैकेट्स अरेंज की थी 2 महीने पहले, उनपे AKF मार्क था और यही वेपन ट्रेनिंग और मार्शल ट्रेनिंग में भी मेनली इन्वॉल्व था न्यूली इंडक्टेड मेंबर्स को। जो हमें इसमें वीडियोस मिली है उसके फोन में इससे पता चल रहा है कि इनको वेपन
असेंबल करना, डिसेंबल करता है या उनकी क्लीनिंग करना, इस तरह की सारी प्रैक्टिस दी जा रही थी। और तजिंदर गोरखा की भी वीडियोज है जिसमें बहुत ही कॉन्फिडेंटली ये वेपन असेंबल, डिसेंबल और क्लीनिंग कर रहा है। एक और इनका कोर मेंबर था हरसिमरन सिंह हुंदल उर्फ लाब सिंह उर्फ टाइगर। ये जो अमृतपाल सिंह की सिक्योरिटी का चीफ कोऑर्डिनेटर था, ये सारे उसके वेपन्स का ध्यान रखता था और असाइन करता था डे टू डे बेसिस पे कि आज कौन सा वेपन किसको मिलना है। और जितने भी वेपन्स और बुलेट प्रूफ जैकेट्स थे उन सब पे AKF का होलोग्राम बना हुआ है जो मैं आपको फोटोज में भी दिखा दूंगी। और कुछ वेपन्स में तो लॉन्ग रेंज टेलीस्कोप भी अफिक्स की गई है जो हमें फोटोज में नजर आ रहा है। सो इसका जो फोन था उसके एनालिसिस से ये पता चला है कि इनका प्लान था, इन्होंने कुछ प्रपोज्ड खालिस्तान स्टेट का एम्बलम भी प्लान किया हुआ था जो उनका स्टेट एम्बलम और लोगो बनना था। और कई सारे राज्य के इन्होंने प्रपोज खालिस्तानी स्टेट प्रोविंसेस के एम्बलम्स प्लान किए हुए थे। $10 का खालिस्तान का इन्होंने करेंसी बिल प्लान किया हुआ था जिसकी फोटो हमें मिली है। और AKF के होलोग्राम जो लोगो हैं वो मिले हैं, और मेंबर्स हैं जो AKF के मेन, उनकी काफी सारी फोटोज मिली हैं जिसमें उन्होंने AKF की बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी हुई है और जो वेपन्स है उस पर भी AKF का लोगो लगा हुआ है। और हमें कुछ वीडियोस मिली हैं जिसमें ये फायरिंग प्रैक्टिस कर रहा है तजिंदर गोरखा, और कुछ और भी उसमें AKF के मेंबर्स हैं जिनको अभी हमने आइडेंटिफाई नहीं किया है। और ये उसमें कहीं पे अपनी पुशअप्स कर रहा है, कहीं पे वेपन क्लीनिंग कर रहा है, इस तरह की वीडियोस हैं। और कई जगह ये लोग खाना खा रहे हैं मेन मेंबर्स और AKF की बुलेट प्रूफ जैकेट पहन के बैठे हुए हैं, इस तरह की भी वीडियोस हमारे को इसके फोन में मिली है। और एक पाकिस्तानी नेशनल का ड्राइविंग लाइसेंस भी हमें इसमें मिला है विच वी विल सी ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन उसका क्या पर्पज था। सो इस तरह हमने ये, हमारी खन्ना पुलिस की टीम गाइडेड बाय आर DGP पंजाब, हमने बहुत ही प्रोएक्टिवली इसको, जो अमृतपाल सिंह का क्लोज एसोसिएट है उसको टाइमली पकड़ के उसके फोन में साइंटिफिक एनालिसिस से बहुत सारी ऐसी रेवलेशंस हुई हैं जिससे इनका सिनिस्टर डिजाइन पता चला है, जो ये एंटी नेशनल एक्टिविटीज की प्लानिंग कर रहे थे और आगे इनका प्लान था जो हमने प्री एम्प्ट किया है। और आगे हमारी तफ्तीश जारी है, एंड आई एम श्योर कि हमें इसके और भी बहुत ही महत्वपूर्ण जो किरदार हैं इनके जो एसोसिएट्स थे उनको हम पकड़ने की कोशिश करेंगे और इनके क्या प्लान्स हैं उसका पर्दाफाश किया जाएगा। थैंक यू। चीफ कोऑर्डिनेटर जी, ये गुरप्रीत सिंह पेजा और लाभ सिंह हुंदल हैं, ये दोनों इनके मेन एसोसिएट्स, ये दोनों अरेस्ट हो गए वैसे। गुरप्रीत सिंह पेजा और लाब सिंह ये बठिंडा अमृतसर उन एरियाज के हैं, और ये वाला जो है तजिंदर गोरखा ये हमारे जिले को बिलोंग करता है। बट 5 महीने के टाइम में इतना क्लोज चला गया इसके कि मतलब ही ट्रस्टेड इन सो मच कि दिस इज मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन। अभी तो हमें इसकी व्हाट्सएप या फोन के फुटेज से हमने ये सब चीजें निकाली हैं, विच इट सेल्फ इज अ बिग रेवलेशन कि ये लोग क्या क्या प्लानिंग कर रहे थे, क्योंकि इसमें वीडियोज हैं और ये खुद उस वीडियोज में है, ये नहीं है कि हमें किसी और की मिली है। सो दीज आर लाइक एक्चुअल फुटेज ऑफ हिम, ये खुद जो सब चीजें कर रहा था। दिस शोज के इनकी जो कोर टीम थी वो कितनी ज्यादा ट्रेन हो चुकी थी और इनके क्या प्लान्स थे। वन एट अ टाइम इसके घर से जी अभी तो मोबाइल ही बरामद हुए। अभी जी हम देख रहे हैं, इट इज अ मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन। मैम ये शूटिंग ट्रेनिंग जो था मैम जलीपुर खुड़िया मैम, ये टेम्परेरी बेसिस पे बनाया गया था, और मैम इसके लगभग कितने मेंबर्स रहे होंगे? 25, 30, 40 कुछ एक एग्जैक्ट नंबर? सी 10 to 20 तो कोर मेंबर्स हैं इनके, और जो फायरिंग रेंज है इट इज अ मेक शिफ्ट, ये नहीं है कि कोई परमानेंट स्ट्रक्चर बना हुआ है, बट उसमें ये लोग प्रॉपर अपनी ट्रेनिंग कर रहे थे। मैम एक और बात, मैम क्या लुधियाना पुलिस को मैं आपको ये सीसीटीवी फुटेज में मिला है दैट ही टुक बस फ्रॉम लुधियाना टू ट्रैवल फर्दर? सी दिस इज खन्ना ज्यूरिसडिक्शन तो आई कैन कमेंट, वो लुधियाना सिटी से यू कैन कंफर्म। मैम अमृतपाल अफरार है उसके बारे में कोई इसके पास से इन्फॉर्मेशन मिली? अभी तक तो नहीं मिली है जी, बट डेफिनेटली अभी हम इसका रिमांड लेंगे एंड वी आर होपिंग कि हमें कुछ इम्पोर्टेंट डिटेल्स मिले। मैम ये करेंसी नोट्स जो आप लोगों को व्हाट्सएप मिला है, मैम करेंसी नोट क्या सर्कुलेट भी हुए हैं एनीवेयर, मतलब जलेबी खेड़ा या गंगा? नहीं जी, अभी तो इसके फोन में उसकी फोटो मिली है, वी विल सी ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन। डिजाइन है कि एक्चुअली इन्होंने प्रिंट करा लिए थे, ये ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन पता चलेगा। आपने बताया था 3 नंबर इसका शो हुआ है,
क्या तीन नंबर को कोर कमेटी मेंबर का नंबर समझा जाए या इनकी मेंबरशिप है कितने मेंबर हैं उस हिसाब से उसको नंबर मिलेगा। सी जिस तरह की अब इसकी फोटो से पता चल रहा है ये अमृतपाल सिंह के ऑलमोस्ट क्लोज सर्किट में ही खड़ा है, तो अभी तक वी आर अज्यूमिंग कि ये मे बी इनकी सीनियोरिटी के हिसाब से हो सकता है, बट अभी वी कैनॉट बी वेरी फुली कन्फर्म अभी जब तक अमृतपाल नहीं अरेस्ट होता। जैसे आपने जानकारी दी है मैडम, उससे ऐसा प्रतीत होता है कि इन्होंने अपना नेटवर्क ज्यादा से कम समय स्थापित कर लिया। ये तो जी अभी तफ्तीश में हम कंफर्म कर सकते हैं, बट डेफिनेटली इनके प्लानिंग तो काफी डेंजरस थी। मैम गोरखा ने क्या कुछ ऐसा बताया कि इनके वेपन्स कहीं बाहर से आए हुए हैं? मैम क्या कोई बहुत हाई फ्लेटेड वेपन्स है क्या? मतलब हाई नहीं जी, ऐसा कुछ रिवील नहीं किया उसने। नहीं तो इसको क्या जो है इलीगल वेपन्स इन्वॉल्व है या लाइसेंसी वेपन्स थे जिनसे ट्रेनिंग भी कर रहे हैं या फिर जहां पे भी यूज? सी जो ये तजिंदर गोरखा है इसके पास तो कोई लाइसेंस नहीं है, सो इसका तो डेफिनेटली इलीगल यूज है और आई थिंक मोस्ट ऑफ देम आर इलीगल, बट स्टिल मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन। कहाँ से लेते हैं? एक मिनट। हाँ जी, सिर्फ वहाँ पर उसके गांव में ही थी, कहीं और भी थी? सिर्फ एक ही रेंज मिली है जहाँ पर फायरिंग होती थी, कहीं और भी रेंज? सी अभी तक तो हमें ये जल्लूपुर खेड़ा की ही वीडियो जो उसने बताया वहाँ की है, बाकी अभी तफ्तीश में पता चलेगा और कहीं भी हो सकता था। हाँ जी, क्या पूछा? मैम ये कहती जो बुलेट प्रूफ जैकेट 10 महीने पहले गोरखा ने कहाँ से ली, मैम वो जो लाइन ऑफ परचेज है कहाँ से ली, कैसे ली, अमाउंट पे किया कि नहीं, क्या पुलिस उस मतलब पूरे सीक्वेंस को भी इन्वेस्टिगेट कर रही है? डेफिनेटली ये तो जी हमारा लाइन ऑफ इन्वेस्टिगेशन हो गई, बट ये तजिंदर गोरखा ने परचेज नहीं किया, ये इनके और मेंबर्स का जैसे मैंने मेंशन किया था, ये गुरपेज पेजा इसने अरेंज किए हैं जो आई थिंक अमृतसर रूरल या जलंधर रूरल में से किसी ने अरेस्ट किया, उसको हम अभी रिमांड पे लेके सॉरी प्रोडक्शन वारंट पे लेके आएंगे और फिर हम देखते हैं आगे क्या पता चलता है। मैडम इस केस के आने वाले समय के प्रोग्रेस सी हले तो साड़ी तफ्तीश काफी तेजी नाल चल रही है, असी कोशिश करेंगे कि बहुत ज्यादा ये इंपॉर्टेंट जो कोर मेंबर्स है उन्होंने असी फड़ के ले आइए और बाकी तो टाइम ही दस सकते। अमृतपाल टाइगर फोर्स ते दो व्हाट्सएप ग्रुप एदे पता चल गए और एदे च बहुत ज्यादा मेंबर्स तो नहीं है पर चार पांच तो एडमिन ही बनाए हुए है, बाकी एदे मेंबर्स है। जिहड़ा ATF है अमृतपाल टाइगर फोर्स ओ एदे बिल्कुल क्लोज मेंबर्स है उन्हां दा, ते जिहड़ा AKF है ओदे च होर भी अपील अपने आपस च गलबात भी कर रहे हैं कि असीं होर मुंडे जिहड़ा इच्छुक है साडा ग्रुप ज्वाइन करन लई उन्हां नूं ज्वाइन कराना सी। हां जी एदे कहण दे मुताबिक उन्हें अरेंज कीतियां, खरीदियां वर्ड नहीं किया, अरेंज कीतियां। नशे करदा सीगा उत्थे गया सी, उत्थे जाके ही एदी बाकियां नाल सारी एसोसिएशन हुई है, बाकी असीं ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन देखांगे। पंजाबी इंग्लिश दोनों अच्छा लगे।